बिल्कुल कोस सुलेमान पर होने वाली बारिशों से ना बरसाती नाला जो बह निकला है। मैं बरसाती नाले का जो है पहले इंतजार कर रहा था मुख्तलिफ इलाकों से। अब जो बरसाती नाला है जो होता हुआ अब सखी सरवर पर पहुंच गया। आप देख रहे हैं कि बरसाती नाला बिल्कुल ही मेरे करीब आ गया है। मैं ज्यादा अंदर तो नहीं जा सकता क्योंकि ये बरसाती नाला मुझे ही बहाकर ना ले जाए। ये जो बरसाती नाला आप देख रहे हैं कि अब ये आ गया है, काफी तेज बहाव है इस बरसाती नाले का। तो ये बरसाती नाला जो है अब ये सखी सरवर से गुजर रहा है। काफी तेज ये बरसाती नाला है, ज्यादा अंदर जाना मुनासिब नहीं है क्योंकि ये जो बरसाती नाला है ये कोस सुलेमान पर होने वाली बारिशों की वजह से आया है। ये जो बरसाती नाला अब ज़राई रकबों में जाकर ये ज़राई रकबों को ज़ेरे आब करेगा। तो यहाँ पर जो लोग हैं वो भी इस बरसाती नाले को देखने के लिए आए हुए हैं। आवाम की बड़ी तादाद भी यहाँ पर बरसाती नाले को देखने के लिए पहुंच चुकी है। ये जो बरसाती नाला है अब ये मुख्तलिफ जो पहाड़ी इलाके वहां से होता हुआ अब सखी सरवर से रवाना हुआ है। शाखी सरवर शहर से ये होता हुआ यह सीधा ज़राई रकबों में जा रहा है। तो मैं ज्यादा देर यहाँ पर नहीं रुक सकता क्योंकि पानी का बहाव मजीद ही ज्यादा है। लेकिन ये जो बरसाती नाला है इसको देखने के लिए काफी सारी तादाद में लोग जो है आए हुए हैं। बरसाती नाला जो है ये कोस सुलेमान पर होने वाली बारिशों की वजह से आया है। तो यहाँ पर जो लोग हैं वो भी बरसाती नाला को देखने के लिए आए हुए हैं। ये जो बरसाती नाला है काफी तेज है इसका पानी का बहाव। तो यहाँ पर जो लोग हैं वो भी देखने के लिए आए हुए हैं। ये जो बरसाती नाला काफी सारी मिकदार में ये आया हुआ है। मेरा कैमरा मैन दिखा सके तो बहुत बड़ी तादाद में ये जो बरसाती नाला आया हुआ है। तो ये सीधा ज़राई रकबों जाकर ये ज़ेरे आब करेगा। आवाम भी काफी तादाद में इसको देखने के लिए आई हुए हैं। अभी तक ये जो बरसाती नाला बह निकला है सखी सरवर से कोस सुलेमान से होता हुआ ये बरसाती नाला सीधा ज़राई रकबों में जा रहा है। अभी तक जो किसी नुकसान का अंदेशा तो नहीं है। तो यहाँ पर जो आवाम है वो काफी सारी यहाँ पर देखने के लिए बरसाती नाला ज्यादा अंदर जाना मुनासिब नहीं है। मतलब सिर्फ अपने नाजरीन को दिखाना था कि ये जो बरसाती नाला काफी सारी मिकदार में ये पानी आ गया है। ये कोस सुलेमान पर और सखी सरवर में होने वाली बारिशों की वजह से ये बरसाती नाला आया है और ये सीधा ज़राई रकबों में जा रहा है। काफी सारी जो ना कोस सुलेमान पर बारिश हुई जिसकी वजह से जो पानी है वो तेज होते जा रहा है। तो अभी ये बरसाती नाला सखी सरवर शहर से गुजर रहा है। जी।